हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि अगर आपके किसी भी सैमसंग फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है, आप सॉन्ग प्ले करते हैं उसका आवाज़ नहीं आता है, आप यूट्यूब पे वीडियो देख रहे होते हैं उसका भी आवाज़ नहीं आता है, इनफैक्ट अगर आप किसी से कॉल कर रहे होते हैं उसका भी आवाज़ नहीं आता है, ना ही जाता है, तो ये सभी प्रॉब्लम आपके सैमसंग फ़ोन में आ रहा है। यानी कहने का मतलब यह है कि आपके सैमसंग फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम है, स्पीकर काम नहीं कर रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, कैसे इस समस्या को ठीक करना है, बस इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो, आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलते हैं फटाफट से हम अपने सैमसंग मोबाइल की होम स्क्रीन पे। तो इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स ऐप को ओपन करना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे नीचे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, ये देख सकते हो। आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे सबसे पहले आपको ये चेक करना है आपके में यहाँ पे साउंड टिक होना चाहिए। अगर कोई और है तो इसको आप टिक कर लो। फिर नीचे यहाँ पे आपको वॉल्यूम का ऑप्शन मिल जाएगा, ये देख सकते हो। आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों ये रिंगटोन मीडिया है ना, ये मीडिया जो है ये सभी दोस्तों यहाँ पे ऐसे फुल होना चाहिए। मीन्स यहाँ पे वॉल्यूम यहाँ पे ज़्यादा होना चाहिए इसका, ठीक है। तो अगर कम है तो कर लो या ऐसे फुल कर लो। तो ये आप करना। फिर आप सिंपल यहाँ पे बैक चले आना। बैक आने के बाद आप दोस्तों आप चेक करना तो आपके फ़ोन में आवाज़ आने लगेगा। लेकिन अगर फिर भी नहीं आता है तो चलिए मैं आपको दूसरा स्टेप बताता हूँ। तो फिर दूसरे स्टेप में आपको क्या करना है, आपको दोस्तों यहाँ पे नीचे आना है। यहाँ पे दोस्तों आपको एक सेटिंग्स मिल जाएगी जनरल मैनेजमेंट की, ये देख सकते हो। आपको इस पर क्लिक करना है। गाइस जैसे आप क्लिक करोगे तो नीचे आपको रिसेट का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको यहाँ पे रिसेट पे क्लिक करना है। यहाँ पे ऊपर ही आपको रिसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, ये देख सकते हो। आपको ध्यान दीजिएगा रिसेट ऑल सेटिंग्स पर ही क्लिक करना है, अदर कहीं पे नहीं क्लिक करना है। जैसे आप रिसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको रिसेट सेटिंग्स पे क्लिक करना है। देखो दोस्तों यहाँ पे आपके फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा, आपका फ़ोन वैसे के वैसा रहेगा। जो सेटिंग्स में प्रॉब्लम होगी वो सिर्फ सॉल्व होगी। तो आपको ऐसा टेंशन नहीं लेना है कि फ़ोन रिसेट हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। जस्ट आपको यहाँ पे रिसेट सेटिंग्स पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपका जो भी लॉक है वो डालना है। फिर यहाँ पे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और आप यहाँ पे रिसेट पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप गाइज यहाँ पे रिसेट पे क्लिक करोगे आपका फ़ोन स्विच ऑफ होगा, है ना, एंड ऑटोमेटिक ऑन होगा। इसमें दोस्तों 2 से 4 मिनट का टाइम लग सकता है, तो आप यहाँ पे पेशेंस रखिएगा थोड़ा सा। चलिए जैसे ही ऑन होता है फिर हम देखते हैं। तो यहाँ पे आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा। यहाँ पे आप अपना लॉक इंटर कर देंगे। तो अब दोस्तों यहाँ पे आपका फ़ोन जो है, आपके फ़ोन की जो सेटिंग्स हैं, अगर वहाँ से कोई आवाज़ का इशू होगा तो वो रिजॉल्व हो जाएगा। अब दोस्तों आपको चेक करना है, आपके फ़ोन में आवाज़ आने लगेगा, साउंड प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर आप ये करते हो फिर भी ठीक नहीं होता है तो चलिए मैं आपको तीसरा स्टेप बताता हूँ। गाइस तीसरे स्टेप में आपको फिर से आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे आपको नीचे चले आना है। सॉफ्टवेयर अपडेट के नेम से ऑप्शन मिल जाएगा, ये देख सकते हो। आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक करना है। यहाँ पे गाइज यहाँ पे आपको चेक करना है कहीं आपका सैमसंग फ़ोन अपडेट करने वाला तो नहीं है। बिकॉज अगर आप काफ़ी टाइम से अपडेट नहीं करते हो तो उसकी वजह से भी प्रॉब्लम आ सकता है। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप जस्ट चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा ऑलरेडी अपडेट है, बट अगर आपके में यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आता है तो डाउनलोड करके देन अपडेट करो। देन आप चेक करो तो आपके फ़ोन में यहाँ पे आवाज़ आने लगे, हो सकता है। लेकिन अगर फिर भी नहीं आता है तो मैं आपको लास्ट चौथा ऑप्शन बताता हूँ। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपने फ़ोन को रिबूट कर लेना है। जी हाँ, कई बार हम अपने फ़ोन को काफ़ी टाइम से हो जाता है, काफ़ी दिन महीने हम अपने फ़ोन को स्विच ऑफ ही नहीं करते हैं, उसके लिए भी ये इशू आ सकता है। तो आपको यहाँ पे पावर बटन प्रेस करे रखना है। उसके बाद में सिंपल आपको रिस्टार्ट पे टैप करना है। तो अब दोस्तों आप अपने फ़ोन में चेक करिएगा तो यहाँ पे आपके फ़ोन में आवाज़ आने लगेगा। तो गाइज इन सभी सेटिंग से 99% सैमसंग फ़ोन में आवाज़ आने लगता है एंड जो प्रॉब्लम होता है साउंड का ये सॉल्व हो जाता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आप ये करते हो फिर भी आवाज़ नहीं आता है तो फिर हो सकता है कि आपके फ़ोन में इंटरनल कोई प्रॉब्लम हो, यानी लाइक आपके फ़ोन के प्लेट में स्पीकर में कोई इशू हो, ठीक है।
तो इसके लिए फिर आपको जाना पड़ेगा सर्विस सेंटर में अपने, एंड वहाँ पे अपने फ़ोन को दिखाना पड़ेगा, वो सही करके देगा जैसे करने वाला होगा, ठीक है। तो सबसे पहले ये सेटिंग्स कर लो, अगर ना हो सॉल्व ये प्रॉब्लम तब आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। तो आई होप आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे अगर आपके सैमसंग फ़ोन में, किसी भी सैमसंग फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है तो इस प्रॉब्लम को इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हो सब्सक्राइब करना। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।